हनुमान जी के 5 ऐसे गाने जिसे सुनने के बाद आपको एक अलग ही सुकून मिलेगा। और नंबर 1 वाला गाना तो अधिकतर लोगों ने सुना होगा। तो नंबर 5 पर आता है रिटर्न ऑफ हनुमान फिल्म का आसमां को छूकर देखो सॉन्ग। नंबर 4 केसरी के लाल, जिस पर 164 मिलियन व्यूज है। नंबर 3 हनुमान फिल्म का रघुनंदन सॉन्ग। नंबर 2 बजरंग बाण, जिस पर 138 मिलियन व्यूज है। ओम चम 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 चपल चलंता ओम हनु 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 हनुमंता ओम हम। एंड नंबर 1 पर आता है हनुमान चालीसा, जो कि इंडिया का मोस्ट व्यूड सॉन्ग है। जय हनुमान ज्ञान गुण सा